प्रेरणा कथा, जीवित या मरी चिड़िया। एक बार एक राज्य में एक निरंकुश तानाशाह शासन करता था। वो इतना घमंडी था कि वो अपने सिवा किसी और की प्रशंसा सुन ही नहीं सकता था। इसीलिए उसके सामने उसके दरबारी और उससे मिलने आने वाली प्रजा उसकी प्रशंसा करते रहते थे। एक दिन एक महापुरुष उनके राज्य में आए। कुछ ही दिनों में उन महापुरुष की ख्याति पूरे राज्य में फैल गई और लोग उन महापुरुष की बहुत प्रशंसा करने लगे। वो महापुरुष बहुत ही बुद्धिमान और दयालु थे। वो लोगों के प्रश्नों के उत्तर बहुत ही विनम्रता और बुद्धिमानी से देते थे। कुछ ही दिनों में राज्य के निरंकुश शासक को भी उन महापुरुष के बारे में जानकारी प्राप्त हुई। जब उनके मंत्रियों ने महापुरुष के बारे में बताना शुरू किया, राजा को ईर्ष्या होने लगी। राजा ने उन महापुरुष को जनता के बीच अपमानित करने का निर्णय लिया। उस निरंकुश राजा ने एक योजना बनाई। राजा ने अपने दूत भेजकर उन महापुरुष को अपने दरबार में आमंत्रित किया। महापुरुष ने राजा का निमंत्रण स्वीकार कर लिया। महापुरुष जी के महल आगमन की सार्वजनिक घोषणा कर दी गई। निर्धारित दिन वो महापुरुष मुस्कुराते हुए राजमहल में आ पहुंचे। राजा ने उन महापुरुष का स्वागत किया। राजा ने कहा, मैंने आपकी विद्वता के बारे में बहुत सुना है। मैं आपसे एक प्रश्न करना चाहता हूं। महापुरुष ने मुस्कुराते हुए कहा, जी पूछिए, क्या पूछना है? दरबार में आम लोगों की भी बहुत भीड़ लग चुकी थी। राजा के हाथ में एक काले रंग का थैला था। राजा ने कहा, क्या आप बता सकते हैं कि मेरे हाथ में क्या है? महापुरुष ने कहा, आपके हाथ में एक काला थैला है, उस थैले में एक चिड़िया है। राजा को थोड़ा आश्चर्य तो हुआ, परंतु उसने फिर से पूछा, क्या आप बता सकते हैं कि थैले की चिड़िया जिंदा है कि मरी हुई है? राजा ने मन ही मन ये योजना बना रखी थी कि अगर महापुरुष ने कहा कि चिड़िया जीवित थी, तो राजा थैले में ही उस चिड़िया का गला मरोड़ देगा और उसको मार देगा और सबको मरी हुई चिड़िया दिखा देगा। परंतु अगर महापुरुष ने कहा कि चिड़िया मरी हुई थी, तो राजा उस जीवित चिड़िया को थैले में से निकालकर लोगों को दिखा देगा। राजा को लग रहा था कि दोनों ही स्थिति में वो ही जीतने वाला था। उसने फिर से कहा, महाराज ये बताइए कि चिड़िया जिंदा है कि मरी हुई है? महापुरुष ने कहा, चिड़िया तो आपके हाथ में है और आप ही निश्चित कर सकते हैं कि चिड़िया जीवित है कि मरी हुई है। आप दोनों प्रकार की चिड़िया दिखाने में सक्षम हैं। राजा का चेहरा उतर गया और उसने झुककर महापुरुष के चरण छोड़ दिए और जीवन में कभी भी घमंड न करने की शपथ ली। राजा ने महापुरुष की कई दिनों तक अपने महल में ही सेवा की और उनसे बहुत सी बातें भी सीखी। मित्रों, हमारे जीवन को हम कौन सी दिशा देना चाहते हैं, वो हमारे ही हाथ में होता है, किसी और के हाथ में नहीं। अपने ही प्रयासों के द्वारा हम ये निश्चित कर सकते हैं कि हम अपने जीवन में क्या करना चाहते हैं और अपने जीवन को कैसा बनाना चाहते हैं। धूर्त और क्रूर व्यक्ति को एक ना एक दिन जीवन में बहुत ही पछताना पड़ता है और अपमानित होना पड़ता है। यही प्रकृति का नियम है। क्रूरता कुछ समय तक तो चल सकती है, परंतु हमेशा के लिए नहीं चल सकती। सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हो सके तो हमारी ये छोटी छोटी कहानियाँ अपने मित्रों के साथ भी शेयर कीजिए। हम आपके आभारी हैं।